वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल aqua सिविक्रेशन में आप सबको स्वागत है। तो आज की जो वीडियो आपके पास लेके आए हूँ वो है लैपटॉप में नया हार्ड डिस्क इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद विंडोज 7 को इंस्टॉल करके देखेंगे। और चलिए ये लंबा प्रोसेस है, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और ये कि पूरी स्टेप बाय स्टेप आपको बताते जाऊँगा कि कैसे कैसे हार्ड डिस्क को इसमें इंस्टॉल करना है पुराना वाला डेल का मॉडल में। और इसमें विंडोज 7 की इंस्टॉल कैसे करेंगे, क्योंकि उस पर पहले से विंडोज 8 इंस्टॉल हुआ था, तो कैसे उसको बूट करेंगे। तो चलिए इसको वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे देख पा रहे हैं कि हम यहाँ पे पेन ड्राइव को बूटेबल बना रहे हैं, जिसमें विंडोज 7 इंस्टॉल कर रहे हैं। क्योंकि लैपटॉप में उनकी डीवीडी राइटर खराब हो गया था, तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। पेन ड्राइव को बूटेबल बना रहा हूँ। ये अभी कॉपिंग ISO फाइल में अभी पेंडिंग है, अभी हो जाएगा तो उसको कंप्लीट करके उसको लैपटॉप में बूट करेंगे। तो बूट की पूरी प्रोसेस दिखाएंगे आपको। प्रेस कर रहा हूँ। अभी ये बूट आ गया। तो ये मेरा क्या इंटरनल हार्ड डिस्क भी दिखा रहा है, डीवीडी राइट दिखा रहा है, कि इसमें डीवीडी राइट काम ही नहीं कर रहा है। तो इसके लिए मेरे को यूएसबी स्टोरेज डिवाइस से इसको बूटेबल करना है। तो बूटेबल मैंने किया। तो चलिए इसको ही एंटर करते हैं। एंटर करने के बाद विंडोज चीज लोडिंग फाइल्स। अभी थोड़ी देर में ये बूटिंग स्टार्ट हो जाएगी। जाएगी। तो चलिए इसको इंग्लिश रहते हैं यूनाइटेड स्टेट जो है विंडोज 7 की इंस्टॉलेशन। ये आपको पूछेगा कि आपको कौन सी इंस्टॉलेशन इसमें इंस्टॉल करनी है। तो मैं यहाँ पे विंडोज 7 86 32 बिट का इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। इसमें लाइसेंस में एक्सेप्ट कर लेते हैं। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट पे, और इसमें आते हैं कस्टम एडवांस में, जो कि ऑलरेडी इसमें देखिए ऑलरेडी इंस्टॉल होके है। तो मैं इसको पहले यहाँ पे जाके ड्राइवर ऑप्शन ऑन करता हूँ और इसको पहले फॉर्मेट करता हूँ। फॉर्मेट किया। अब देख पा रहे हैं इसमें कोई भी अगर है आपको फॉर्मेट करने के लिए, तो आप इसको फॉर्मेट कर सकते हैं। तो मैं इसको भी फॉर्मेट कर लेता हूँ, डिस्क पार्टीशन 1 को। आप हमेशा याद रखिए विंडोज़ हमेशा डिस्क पार्टीशन 2 में ही रहेगा, इंस्टॉल होगा। तो ये आपको ध्यान रखिए। अगर नए करते हैं तो आपको अगर इंस्टॉलेशन डिस्क या इंस्टॉलेशन की CD चाहिए तो प्लीज़ मेरे को कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे नंबर पे मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, या तो मेरे को पर्सनली भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये मैंने विंडोज़ एक्सपेंडिंग अभी कॉपी हो गया, अभी एक्सपेंडिंग हो रहा है विंडोज़ फाइल। देखते हैं ये कितना टाइम लगता है। वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड में आपको दिखाऊंगा।
तो ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल में काफ़ी टाइम लगती है, तो इंस्टॉलेशन प्रोसेस यहाँ पे ये कंप्लीट होने के बाद थोड़ी टाइम है, तो वेट करते हैं। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि विंडोज सेटअप पूर्ण भी कॉन्फ़िगर विंडोज टू रन ऑन दिस कंप्यूटर हार्डवेयर। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा इसको देखते हैं, थोड़ा इसको ओके करके देखते हैं एक बार क्या होता है। चलिए इसकी आगे की कहानी देखते हैं क्या हो पा रहा है। ये विंडोज कुड नॉट कंप्लीट द इंस्टॉलेशन, तो इंस्टॉल विंडोज ऑन दिस कंप्यूटर, रिस्टार्ट द इंस्टॉलेशन। तो ये रिस्टार्ट इंस्टॉलेशन कर रहा है, तो देखते हैं इसको, देखते हैं इसके आगे ये कंटिन्यू हो पा रहा है कि नहीं। और आपके सिस्टम में जाके आपको प्रॉपर्टी एक बार देख लेते हैं। विंडोज 7 अल्टीमेट इंस्टॉल हो गया है, बट अभी तक एक्टिवेट हुआ नहीं है, तो एक्टिवेट इसको करना है। तो उसके बाद ये एडमिनिस्ट्रेटर में आपको एक बार जाके इसका आपको चेक कर लेना है। चेक करने के बाद एक बार आपका कंप्यूटर को ओपन कर लेनी है। देखते हैं कितना फाइल दिखा रहा है। आप देख पा रहे हैं वहाँ पे एक फाइल दिखा रहा था, बूट का फाइल दिखा रहा था और कुछ फाइल दिखा रहा था। देखिए तो इसमें एक ही है, तो आपका ये रेडी हो गया है। तो दोस्तों जैसे कि देख पा रहे हैं कि मैंने विंडोज़ 7 पुरानी वाले डेल की लैपटॉप में इंस्टॉल कर चुकी है। काफ़ी दिक्कतों के बाद विंडोज़ 7 एटलीस्ट 7 अटैम्प्ट के बाद ये इंस्टॉल हुई है। तो इसके वीडियो में अगले वीडियो में बताऊंगा, आपको करके दिखाऊंगा कि कैसे मैंने इसको प्रॉब्लम को सॉल्व किया, इसको इंस्टॉल किया। तो अभी के लिए फ़िलहाल ऐसे इतना ही। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल में नया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए, क्योंकि इस तरह से नया वीडियो आपके पास जल्द से जल्द सबसे पहले पाने के लिए। तो थैंक्स फॉर वाचिंग। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा।